अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आप सबके सामने बहुत मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। आज मैं आप सबके सामने सबका फेवरेट पिज़्ज़ा बनाने लगी हूँ। और यहाँ पे सबसे पहले मैंने चिकन जो है, मैंने 300 ग्राम चिकन लिया है, आधा किलो से थोड़ा सा कम। 300 ग्राम मैंने चिकन लिया है। इसमें 1 गिलास पानी डाल के 4 से 5 जवे जो लहसुन के है वो डाल के, और 1 चम्मच जो प्याज है वो डाल के, इसको मैंने 1 गिलास पानी डाल के पैन में इसको 5 मिनट के लिए मैंने उबाल कर लिया। और देखिए सारा पानी बिल्कुल ड्राई हो गया। इसमें मैं अब थोड़ा सा घी शामिल करके इसको अच्छे से भून लूँगी। घी मैंने 2 से 3 चम्मच, मैंने 2 चम्मच जो है इसमें शामिल किए। इसमें हमने ज़्यादा घी जो है वो शामिल नहीं करना, इस बात का आपने लाज़मी ध्यान रखना है। इसको अब मैं आप सबके सामने जो लहसुन प्याज है इसको छोटा छोटा कर लूँगी, अच्छी तरह से ये मिक्सअप हो जाए। इसमें मैंने जो नमक मिर्च ये सारी चीज़ें मैंने अभी इसमें शामिल नहीं की, सारी चीज़ें बाकायदा आपके सामने मैं इसमें शामिल करूँगी। ये जो लहसुन है इसको मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा कर रही हूँ कि अच्छी तरह से मिक्सअप हो जाए। इसमें मैंने हाफ से भी थोड़ी सी कम लाल मिर्च, हल्दी और हाफ टी स्पून से भी थोड़ा सा जो नमक है, इस पे जायका सारी चीज़ें आपने डालनी है 4 टीस्पून। इस बात का लाजमी तौर पे ध्यान रहे, आपने यहाँ पे ज़्यादा जो नमक मिर्च और मसाले आपने ज़्यादा इसमें शामिल नहीं करने। यहाँ मैं वाइट पेपर इसमें शामिल कर दिया। ये जो सोया सॉस, चिली सॉस, इन सारी चीज़ों को मैं इसमें सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा डालूँगी। यहाँ पे मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है ताकि हमारा पैन अच्छी तरह से हीटअप हो जाए। और यहाँ पे जो पिज़्ज़े की डो है, ये पैन अब मैं बिल्कुल आपके सामने तैयार करूँगी। पहले मैंने नीचे ऑयल लगा लिया है, फिर मैंने पेपर रख के पेपर के ऊपर भी मैंने लगाया है। अब यहाँ पे ये डो है, डो जो है मैंने आधा घंटा पहले तैयार करके रखी हुई थी। डो मैंने आपको पहले बनानी बता दी हुई है कि कैसे डो तैयार करनी है। डो मैंने 1 कप मैदा लेके उसमें 1 टेबलस्पून मैंने ईस्ट शामिल की है, हाफ़ टेबल स्पून नमक, थोड़ा सा 4 टेबलस्पून नमक और हाफ़ टेबल स्पून जो है चीनी शामिल किया है। 2 कप मेरे पास मैदा था और 1 अंडा इसमें शामिल करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्सअप करके थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको मैंने गूंद लिया हुआ था इस डो को। अब मैं आपके सामने ये सारी चीज़ें इसमें शामिल कर रही हूँ। यहाँ पे टमाटर मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हुए थे, शिमला मिर्च, प्याज और चिकन टिक्का जो है वो मैंने आपके सामने रेडी किया है। आपने बिल्कुल इसी तरीके से चिकन टिक्का पहले तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने प्याज जो है, प्याज को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया हुआ था। यहाँ पे मेरे पास चीज़ है, इस चीज़ का अब मैं पहले सारी चीज़ें लगा के इसके ऊपर 1 लेयर चीज़ की लगा दूँगी। मैंने पिज़्ज़ा चीज़ ली है, ये बाज़ार में खुली भी मिल जाती हैं। अगर आप इस तरह पैक में लेना चाहें पैक में भी मिल जाएगी, जिस तरह आपको बेहतर लगे आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है पैन को गर्म होने के लिए रखा हुआ है। यहाँ पे मैं चेक कर लेती हूँ, हमारा पैन जो है बिल्कुल सही गर्म हो चुका है। अब यहाँ पे जो हमारे पिज़्ज़े की जो फाइनल लुक है बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसमें हल्का सा मैंने ऑरिगेनो शामिल कर दिया था, ऑरिगन। अब इस पैन में मैं बगैर ओवन के पिज़्ज़ा तैयार कर रही हूँ आपके सामने। हाँ जी, ये देखें, इसको सेंटर में करके मैं रख दूँगी।
पैन को पहले 5 मिनट मैंने फुल आंच पे इसको रख दिया हुआ था। जब आपने इसमें पिज़्ज़े की डो रखनी है, फिर आपने इसकी जो आंच है बिल्कुल स्लो कर देनी है, ज़्यादा आंच पे इसको नहीं रखना। और यहाँ पे हम मेरा जो दूसरा पिज़्ज़ा है, दूसरे पिज़्ज़े एक पिज़्ज़ा मैंने आपके सामने तैयार कर लिया हुआ है। यहाँ पे अब जो दूसरा पिज़्ज़ा है बिल्कुल उसका भी यही सेम प्रोसेस है। आपने इसको भी बिल्कुल ऐसे ही तैयार करना है जैसे पहले हमने पिज़्ज़े को तैयार किया है। डो मैंने आपको बिल्कुल बता दिया है नीचे केचप लगा के। अगर आपने थोड़ी स्पाइसी करनी है, इसमें नमक और लाल मिर्च जो है आप इसमें शामिल कर देंगे। अगर आपने ज़्यादा स्पाइस नहीं करना तो आप फिर ना डालेगा, आप सिंपल जो सॉस है वो इसमें शामिल कर दें। मैं इसे थोड़ा सा स्पाइसी बनाने लगी हूँ। यहाँ पे जो चिकन है, चिकन को मैं आपके सामने शामिल कर देती हूँ। हाँ जी, ये देखें जो चिकन थोड़ा थोड़ा करके सारा मैं इसके ऊपर लगा देती हूँ। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी मायोनीज शामिल कर दी है। अगर आप इसमें ज़्यादा डालना चाहें तो आप ज़्यादा भी मायोनीज में शामिल कर सकते हैं। यहाँ पे शिमला मिर्च मैंने काट के रखी हुई है, शिमला मिर्च इसमें शामिल कर दूँगी। अगर आपको मायोनीज पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, मैंने सिर्फ थोड़ी सी शामिल की है। यहाँ पे टमाटर भी मैंने छोटे टुकड़ों में इनको काट के रख लिया हुआ है। और यहाँ पे प्याज आपने बिल्कुल इसी साइज़ में आपने काटने हैं, ज़्यादा बड़े या छोटे आपने नहीं रखने हैं। वैसे हर बाइट में आपको इसका जो जायका है वो आपको आ जाएगा। ऐसे आपने पूरी रोटी पे आपने फैला के एक दफ़ा लगा देना है सारा कुछ। और यहाँ पे चीज़ को मैंने अच्छे से क्रश कर लिया हुआ है। यहाँ पे मैं पूरे पिज़्ज़े के ऊपर चीज़ को फैला दूँगी। और ये देखिए हमारे पिज़्ज़े की कितनी प्यारी लुक तैयार हुई है। और यहाँ पे जो मेरा दूसरा पिज़्ज़ा है वो भी तैयार हो चुका है। अब इसको मैं पैन में रख दूँगी। हमारा जो पैन है ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। पहला पिज़्ज़ा जो है वो तैयार हो चुका हुआ है। उसकी फ़ाइनल लुक भी मैं अभी आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैं दूसरा पिज़्ज़ा है उसको इसमें रख देती हूँ। और ये देखिए आपने इसको सेंटर में करके रखना है कि साइडों से इसकी जो हीट है मुकम्मल तौर पर अच्छे से मिल जाए। जो हमारी फ़ाइनल लुक है हमने लेनी है। और यहाँ पे मैं आपके सामने जो हमारा पहला पिज़्ज़ा था मैंने पैन के अंदर स्लो आंच पे इसको 20 मिनट के लिए छोड़ दिया था। 20 मिनट के बाद हमारा जो पिज़्ज़ा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। और ये देखिए इसकी साइडों पे जो कलर है कितना प्यारा इसका कलर आ गया है। और यहाँ पे देखिए कितना सॉफ्ट है हमारा पिज़्ज़ा। मैं आपके सामने इसकी कटिंग कर रही हूँ। हाँ जी, ये देखिए कितना सॉफ्ट सा और बहुत अच्छा पिज़्ज़ा हमारा तैयार हुआ है। मैंने 2 प्याली मैदे के अंदर एक जो इसका पैक है वो शामिल किया था। अगर आप 1 प्याली लेंगे मैदा तो उसमें आपने 1 चम्मच शामिल करना है। अगर 2 प्यालियाँ लेंगे तो फिर आप 1 पैक डाल सकते हैं इसमें। और नमक और जो चीनी है वो आपने हस्बे ज़ायक़ा डालनी है। अगर 1 प्याला है तो फिर आप इसमें हाफ़ अंडा शामिल करेंगे। इस बात का भी आपने लाज़मी तौर पे ध्यान रखना है डो बनाते हुए। और यहाँ पे ये देखिए जो हमारे पिज़्ज़े की फ़ाइनल लुक है कितना सॉफ्ट सा हमारा पिज़्ज़ा तैयार हुआ है। यहाँ पे वो नीचे साथ पेपर लगा हुआ है, पेपर को नीचे से मैं अलग कर लेती हूँ। और ये देखिए हमारा जो पिज़्ज़ा है वो मैंने अभी गरम पिज़्ज़ा था इसलिए मैंने ऐसे ही आपके सामने सर्विंग कर रही हूँ। और देखिए माशाल्लाह इनकी जो लुक है वो कितनी प्यारी आई है। जो हमारा दूसरा पिज़्ज़ा है वो भी मैं आपके सामने आप इसको पानी के साथ भी अगर किसी कोल्ड ड्रिंक के साथ भी आप पीना चाहें आप कोल्ड ड्रिंक भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्प्राइट और कोक मंगवाई है। आप इसके साथ जो भी आपकी फेवरेट हैं आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं।
पानी पीना चाहे पानी पी सकते हैं, अगर कोल्ड ड्रिंक पीना चाहे कोल्ड ड्रिंक पी सकते हैं, जैसे आप सबको बेहतर लगे, जैसे आप सबको पसंद है। और यहाँ पे हमारे जो 25 मिनट हैं वो गुजर चुके हैं और हमारे पिज़्ज़ा की एक फ़ाइनल लुक इसको भी मैं आप सबको दिखाती हूँ, गरम पैन में से इसको निकाल के आपको। हाँ जी, ये देखिए इसको मैं बाहर निकाल लेती हूँ। ये हमारा पिज़्ज़ा की दूसरा जो हमारा पिज़्ज़ा है वो भी बहुत अच्छे से तैयार हो चुका हुआ है। और इसको भी सॉफ्टनेस चेक करें, इसका कलर चेक करें। जो हमारी डो है वो साइडों से रेड रेड हल्की सी उसने अपना कलर चेंज कर लिया है और इससे हमें बिल्कुल फील हो रहा है कि हमारा जो पिज़्ज़ा है बिल्कुल तैयार हो चुका हुआ है। और ये देखिए कितना सॉफ्ट सॉफ्ट सा हमारा पिज़्ज़ा तैयार हुआ है। इसकी सॉफ्टनेस चेक करें आप। इसको मैं अब आपके सामने कट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए माशा हमारे जो पिज़्ज़ा की फ़ाइनल लुक है वो बहुत अच्छी तैयार हुई है। इसके अंदर अगर आप शिमला, ये टमाटर, अगर कोई चीज़ आप स्किप करना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। अगर आप ये सारी चीज़ें इसमें शामिल करेंगे तो आपके जो पिज़्ज़े का जायका है उसकी लज़्ज़त मज़ीद बढ़ जाएगी। और ये देखिए जो हमारा पिज़्ज़ा आज की फ़ाइनल लुक, अब वो नीचे पेपर है इसलिए वो उठाया